हेलो फ्रेंड्स, मैं प्रवीण टेक्निकल रिव्यूज़ बाय प्रवीण यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत करता हूं एक नई वीडियो के साथ। आज फ्रेंड्स हम करेंगे रिव्यू एम्बीटेक न्यूबिलाइजर कंप्रेसर सिस्टम का। आजकल जैसे आपको पता है कि सर्दियों का टाइम चल रहा है, कोल्ड कफ हो रखी है, तो उसके लिए हम स्टीम ले सकते हैं, इससे बच्चों को भी दे सकते हैं ताकि हमारी कोल्ड और कफ ठीक हो। उसके काफ़ी आराम पड़ता है स्टीम लेने से। तो इसका मैंने ये अमेजन से परचेज़ किया था और 1 महीना हो गया इसको परचेज़ किए हुए, तो काफ़ी अच्छा चल रहा है। तो इसका रिव्यू मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। तो अनबॉक्सिंग तो मैंने कर रखी है पहले से, लेकिन मैं आपको दिखा देता हूँ इसके अंदर क्या क्या हमारे को मिलता है बॉक्स में। फ्रेंड्स, अनबॉक्सिंग से पहले मैं आपको जो इसका बॉक्स है, इसके ऊपर क्या कुछ जो भी इसकी स्पेसिफिकेशन है वो मैं आपको दिखाता हूँ। एम्बीटेक न्यूबिलाइजर कंप्रेसर सिस्टम है, 2 साल की इसकी वारंटी है। एफिशिएंट रेस्पिरेटरी थेरेपी इसे ले सकते हैं। इजी टू कैरी है, ये स्मॉल साइज़ है, लाइट वेट है, वज़न भी इसका कम है। कंप्लीट नेबुलाइजर किट है इसके साथ। इफ़ेक्टिव मेडिसिन डिलीवरी है, जो हम दवाई इसके अंदर डालेंगे वो इफ़ेक्टिव करेगा, असर अच्छा करता है उसमें। इजी टू क्लीन है, क्लीन करने में इसको आसानी से हम कर सकते हैं। और आइडियल फॉर ऑल एजेज, सभी के लिए है ये। बुज़ुर्ग भी ले सकते हैं, बच्चे भी ले सकते हैं, कोई भी ले सकता है इससे स्टीम। मेड इन इंडिया प्रोडक्ट है फ्रेंड्स ये, प्राउडली। ये देखिए आप, स्टिकर लगा हुआ है यहाँ पे, प्राउडली इंडिया का स्टिकर लगा है, मेड इन इंडिया। 30 वोल्ट पे चलता है, जो हमारे घर में जो नॉर्मल लाइट आती है उसी में चलता है। ये मैक्सिमम पावर 75 वाट है। मेडिसिन जो कैपेसिटी है इसके अंदर, जो हम दवाई डालते हैं मेडिसिन, वो 2 ml से 6 ml तक डाल सकते हैं, 2 से 6 ml। प्रैक्टिकल साइज 0.4 to 8। वन टाइम हम लगातार इसको कंटिन्यू 30 मिनट्स तक यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद हमारे को ऑफ़ करना पड़ेगा ये 40 मिनट्स के लिए, दोबारा यूज़ करने के लिए, क्योंकि हीट हो जाता है। तो 30 मिनट हम कंटिन्यू यूज़ कर सकते हैं। साउंड लेवल है इसका मैक्सिमम 70 dB। कंप्रेसर प्रेशर जो रेंज है इसकी, जो 28 PSI है, 28 PSI। ऑपरेटिंग टेम्परेचर रेंज है इसकी 0 टेम्परेचर से ले गए ये 40 डिग्री सेल्सियस तक काम कर सकता है। ऑपरेटिंग ह्यूमिडिटी रेंज है 10 to 75% RH। किसके लिए एप्लीकेबल कंडीशन है इसकी? अस्थमा, कोल्ड कफ, स्वोलन सोर थ्रोट एंड अदर रेस्पिरेटरी डिसीज। अब फ्रेंड्स, मैं आपको इसको अनबॉक्सिंग इसकी करता हूँ, दिखाता हूँ आपको क्या क्या इसके अंदर है, क्या क्या हमारे को मिलता है इसके अंदर और कैसे हम इसको यूज़। इसमें हमारे को एक गाइड मैनुअल मिलता है, कैसे हमारे को यूज़ करना है। हमारे को 2 मास्क मिलते हैं, ये 2 मास्क मिलते हैं। एक एडल्ट मास्क है, एक बच्चों के लिए है। ये एक पाइप है, एयर पाइप, जो मास्क के साथ कनेक्ट होगी और हमारे न्यूबिलाइजर के साथ कनेक्ट होगी। ये जो लगा हुआ है इसके अंदर मेडिसिन डालते हैं हम, मेडिसिन डाल लेंगे, ये भी इसके अंदर लगेगा। मैं आपको दिखाऊंगा सारा कुछ इंस्टॉल करके कैसे ये इंस्टॉल होगा। और ये हमारी मेन यूनिट, ये हमारी मेन यूनिट है। मैं आपको सारा कुछ इंस्टॉल करके और चला के दिखाऊंगा कि कैसे ये काम करता है। ये इसके साथ 5 एयर फिल्टर आते हैं, एक इसके अंदर लगा हुआ है मशीन के अंदर, और 5 इसके साथ आते हैं। हम चेंज कर सकते हैं इनको जब वो ख़राब हो जाए। ये एयर फिल्टर पाइप है, ये मास्क है, एक चाइल्ड मास्क है इसके साथ, एक एडल्ट मास्क है। ये एडल्ट मास्क है और एक चाइल्ड मास्क है। ये पाइप यहाँ पे लगा के दिखाऊंगा मैं आपको कि कैसे लगाना है। और ये जो कंटेनर छोटा लगा हुआ है, इसमें हम मेडिसिन डालते हैं इसके अंदर। ये जो ग्रीन कैप से निकाल के, ये कैप यहाँ से लगेगी और इसके अंदर हम मेडिसिन डाल लेंगे और फिर मास्क लगेगा। मैं आपको सारा कुछ लगा के दिखाता हूँ। ये मेडिसिन है मेरे पास, हमारे बच्चे को दी है डॉक्टर ने। ये मैं आपको डाल के दिखाता हूँ। बाकी आपका डॉक्टर जो भी आपको देता है वो मेडिसिन आप इसमें डाल सकते हो और फिर स्टीम बच्चे को दे सकते हो या ले सकते हो आप खुद। ये मेडिसिन मैं डालता हूँ इसके अंदर, देखिए आप।
ये मेडिसिन मैंने डाल दी है, ये दूसरी वाली डाल रहा हूँ। हमारे डॉक्टर ने 2 दे रखी हैं, दोनों में इसमें डाल के और फिर स्टीम बच्चे को देते हैं हम। ये दोनों मेडिसिन मैंने डाल दी हैं। अब ये मास्क इसके ऊपर लगेगा। ये टाइट कर दिया मैंने मास्क को, पाइप लगा दी अच्छे से। नीचे पाइप लगती है, देखो आप हटा भी सकते हो, लगेगी लगी भी रख सकते हो। और ये दूसरी साइड से पाइप है, ये मशीन के अंदर लगेगी, जो हमारी यूनिट है, मेन यूनिट है, इसके अंदर लगेगी। ये भी मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए यहाँ पे ये जो एक पॉइंट है, एक एयर फिल्टर का है, जो ये येलो येलो रखे हैं वो डलता है एक के अंदर, और दूसरे में ये पाइप लगती है। एयर फिल्टर है, उसको मैं आपको निकाल के दिखा देता हूँ। स्क्रू ड्राइवर से ऐसे घुमाएंगे हम तो ये बाहर आ जाता है एयर फिल्टर। इसको 60 दिन में चेंज करना होता है फ्रेंड्स, ज़्यादा से ज़्यादा। और कम में हम जब ये ख़राब हो जाए, गंदा हो जाए, डस्ट वगैरह जम जाए इसके अंदर, तो हम इसको निकाल देंगे और जो साथ आए हुए हैं 5 एयर फिल्टर, उनमें से चेंज कर देंगे इसको। अभी मेरे को 1 महीना ही हुआ है यूज़ करते हुए, साफ़ ही है, इतना गंदा नहीं हुआ है। अब ये फिल्टर इसमें डाल के मैं वापस इसमें लगा देते हैं हम। ज़्यादा मुश्किल काम नहीं है, नॉर्मल सा काम है, बस ये एक फिर एयर फिल्टर ही है जिसको हमने चेंज करना है। अब मैं आपको इसको प्लग कर देता हूँ और आपको लगा के दिखाता हूँ कि कैसे काम करती है मशीन। फ्रेंड्स, ये जो इसके पीछे स्विच है, ये इसका ऑन ऑफ का स्विच है। यहाँ से हम इसको ऑन ऑफ कर सकते हैं। इसकी आवाज़ भी आप सुन लेना कितनी आवाज़ करता है, ज़्यादा नॉइज़ नहीं है इसकी। ये देखिए सुनाई दे रहा होगा। ये हम यहाँ लगा लेंगे ऐसे मुंह पे। ये देखिए ऐसे इसमें स्ट्रीम आती है, दिखाई दे रही होगी आपको, स्ट्रीम आ रही है। मैं आपको लगा के दिखाता हूँ एक बार मुंह पे। ये फ्रेंड्स, मैं इसको मुंह पे लगा के दिखाता हूँ मास्क को। ये पीछे इस रबड़ लगे हुए है, इसको ऐसे डाल लेंगे। ये है बच्चों वाला है, लेकिन मैं आपको दिखा देता हूँ। ऐसे लगा लेंगे इसको और मशीन को ऑन करेंगे। ऐसे हम स्टीम ले सकते हैं, बच्चों को दे सकते हैं, कोल्ड कफ के लिए ठीक रहती है। तो फ्रेंड्स, ये थी आज की हमारी वीडियो। मैंने आपको दिखाया कैसे यूज़ करते हैं। ये काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट है एम्बीटेक कंपनी का, आप भी यूज़ कर सकते हो। सर्दियों का टाइम है, कोल्ड कफ होती रहती है, तो हमारे काफ़ी काम आता है स्टीम लेने के लिए। इसका डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक डाल दूंगा, आप भी अमेजन से परचेज अगर करना चाहते हो तो कर सकते हो। अगर आपको तो फ्रेंड्स, ये थी आज की हमारी वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो आप वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मैं जो भी अपने प्रोडक्ट्स गैजेट्स मंगाता हूँ उनके मैं रिव्यू डालता रहता हूँ। थैंक यू दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।